इस IFB के एसी से ऐसा आवाज आने लगा कि जिसको देख करके आंटी जी इसको तुरंत बंद कर दिए, ये सोच के कि हो सकता है कोई और बड़ा गड़बड़ी ना हो जाए, इससे बढ़िया है कि बंदे रखे। ये एसी तो बंद ही पड़ा हुआ था, अभी जस्ट हम खोल करके देखे और देखे कि ये तो नॉर्मल आवाज है ही नहीं। और यहाँ पर हमको कुछ ऐसा भी नहीं दिख रहा है कि ये पंखा बॉडी से टच हो रहा हो। फिर हमारा ध्यान वहाँ गया जहाँ पर ये मोटर का रड पंखड़ी में घुसता है, वो चनका हुआ है, दरार आया हुआ है उसमें। ये रड में कसा हुआ नट भी काफी लूज है। फिर हम सोचे कि एक बार पंखड़ी को बाहर ही निकाल करके देख लेते हैं, तो इसके नट को खोलने लगे। पंखड़ी निकालने के बाद सोचे कि इस मोटर को बिना पंखड़ी के एक बार चालू करके देखते हैं। चालू करने पे ये चल तो गया, लेकिन आवाज नहीं है। फाइनली अब ये पता चल गया कि ये पंखड़ी और मोटर के रड के बीच घर्षण की वजह से ये आवाज आ रहा था। अब फिर से हम पंखड़ी घुसा करके बढ़िया तरीका से नट को कस देंगे तो हम 100% श्योर है कि